हेलो स्टूडेंट, माय नेम इज दीपक। मैं हूं न्यू मेथड की तरफ से। आज का हमारा टॉपिक होगा अल्फाबेट लेटर साउंड ए टू जेड, यानी ए से लेके जेड तक के जितने भी वर्ड्स होते हैं, लेटर होते हैं, सॉरी जो लेटर होते हैं, उन सभी के क्या क्या साउंड होंगे इस वाली क्लास के अंदर हम ये जानेंगे। जिन भी लोगों को इंग्लिश की रीडिंग में दिक्कत आती है उनके लिए ये क्लास काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। बट क्या होता है कि कई सारी जगहों पे ये चीजें नहीं पढ़ाई जाती। इसके ऊपर के टॉपिक समझा दिए जाते हैं लेकिन इनके अंदर के रूल्स नहीं बताए जाते। तो इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको रूल्स बताऊंगा। इस वीडियो का एक पूरा प्लेलिस्ट बनाया जाएगा, मतलब इस टॉपिक से जुड़ा हुआ एक पूरा प्लेलिस्ट बनाया जाएगा, जिससे क्या होगा आपको हर एक टॉपिक को समझने में आसानी रहेगी। तो अल्फाबेट का मतलब क्या होता है, पहले तो आप ये समझ लो। अल्फाबेट के अंदर यानी ए से लेकर जेड तक के जितनी भी एबीसीडी होती है, जैसे कि ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड, ये क्या है, पूरा ए से लेके जेड तक की एबीसीडी है। इसके अंदर टोटल अल्फाबेट होते हैं। आप सभी बोलोगे, अगर मैं आप सभी से पूछता हूं कि भाई इंग्लिश के अंदर टोटल अल्फाबेट कितने होते हैं, तो आप बोलोगे भाई 26 अल्फाबेट होते हैं। लेकिन आंसर ये गलत है। इंग्लिश हो या कोई भी लैंग्वेज हो, इंग्लिश हो या कोई सी भी लैंग्वेज हो, उनमें सिर्फ एक ही अल्फाबेट होता है, एक ही अल्फाबेट होता है। कारण बता देता हूं। अल्फाबेट को हिंदी में कहते हैं वर्णमाला। वर्णमाला। आपने देखा होगा, सुना होगा कि वर्ण का होता है, वर्ण का मतलब होता है छोटे छोटे वर्ड्स। जैसे कि ये हो गया, जैसे हिंदी में होता है ना आ ई उ ऊ का खा खा ग घा, तो वो होते हैं वर्ण। इसी तरह से इंग्लिश के अंदर जैसा कोई होते हैं लेटर। अगर हम बात करते हैं लेटर कितने होते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश में टोटल 26 लेटर होते हैं। ये होते हैं लेटर, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो ये टोटल 26 होते हैं। इनको कहा कहते हैं लेटर। लेकिन ए से लेकर जेड तक के टोटल इनका एक जो ग्रुप होता है उसको कहते हैं अल्फाबेट। ये चीज सबसे पहले पता होनी चाहिए। कई सारे लोगों को पता ही नहीं है, चाहे तो आप अपने दोस्तों से पूछ के ट्राई कर सकते हो, उनको भी नहीं पता होगा। ओके, ये चीज खत्म हुई। अब बात करते हैं कि भाई इनके अंदर साउंड भी होते हैं। जैसे कि अगर हम ए की बात करते हैं, एक ढक्कन गाड़ी लेके चला गया यार अभी इतनी तेज आवाज करके। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इन सभी के अंदर कुछ ना कुछ साउंड होते हैं जो कि हिंदी में हमें कोऑर्डिनेट करते हैं बोलने के लिए। तो ए के कितने साउंड होते हैं उस चीज के ऊपर बता देते हैं। ए के टोटल होते हैं 6 साउंड, ठीक है। बी का तो एक ही साउंड होता है, वो होता है बा का साउंड। सी के होते हैं 2 साउंड। ऐसा करते हुए इन सभी के साउंड्स होते हैं। अब देखो अकेले ए के ही 6 साउंड है, तो कैसे बोलोगे भाई। एग्जाम्पल दिखाता हूं मैं अभी आपको एक। ए को टोटल 6 तरीके से बोला जाता है। छोटा ए, बड़ा ए, आ यानी छोटा आ, उसके बाद बड़ा आ, फिर ए आ होता है यहाँ पे, छोटा ए और छोटा आ जुड़ जाता है, फिर होता है ओ की साउंड। अब ए के ही 6 साउंड है। कैसे पता करोगे भाई कौन से वर्ड में कौन सा साउंड लगाना है, कौन किस तरह से पढ़ना है? ये एक कलाकारी है, कलाकारी नहीं बोल सकते, थोड़े से रूल्स होते हैं, उनको याद करने के बाद आप ये चीज जान सकते हो।
बट इस चीज की मैं गारंटी देता हूं कि आपको इस चीज का टॉपिक किसी भी यूट्यूब वीडियो में नहीं मिलेगा और ना ही आपको ये गूगल पे देखने के लिए मिलेगा। इसके रूल कहीं पे भी नहीं लिखे हुए, जो खुद पढ़ के सीखना होता है। लेकिन मैं आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करने के बाद, कई हजार वर्ड्स को पढ़ने के बाद मैं आपके लिए रूल्स बना के लेके आया हूं ताकि आप अच्छे से उनको सीख सको। तो आज का हमारा टॉपिक होगा ए के ये सभी साउंड्स। सबसे पहले मैं आपको इनको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा। एक है वोवल और दूसरा हो कॉन्सोनेंट। वोवल और कॉन्सोनेंट। अब वोवल कौन कौन से होते हैं वो बता देता हूं मैं आपको। ए, ई, आई, ओ और उसके बाद होता है यू। ए, ई, आई, ओ, यू ये आपके वोवल होते हैं, ये वाले वर्ड। ए हो गया, ई हो गया, आई हो गया, यू हो गया और ओ हो गया। ये होती है इंग्लिश की मात्राएं। ठीक है। अगर हम बात करते हैं कॉन्सोनेंट की, कॉन्सोनेंट, अब इन पांचों को छोड़ के जो भी बचता है वो सब आपका कॉन्सोनेंट होता है। ये सभी आपके कॉन्सोनेंट हो गए। आप इसका स्क्रीनशॉट या इसको लिख लेना वीडियो को रोककर। अब मैं बात करूंगा वोवल्स के इन साउंड्स के ऊपर। सबसे पहले जो वीडियोस आएंगी वो होंगी मात्राओं के ऊपर, इंग्लिश की मात्रा जो होगी उनके ऊपर। वोवल साउंड, वोवल साउंड, सॉरी साउंड्स। वोवल साउंड्स में आपका टॉपिक नंबर फर्स्ट होगा देयर आर 6 साउंड्स ऑफ ए। ए के कितने साउंड थे? 6 थे साउंड, जो मैंने अभी आपको बताया था। ठीक है। और वो कौन कौन से थे वो मैंने अभी आपको लिखवाया था। तो ये फर्स्ट टॉपिक हो गया, फर्स्ट लाइन है जो हमारी। सेकंड लाइन पे आप लिख लेना यहाँ पे फर्स्ट साउंड। ए का फर्स्ट साउंड मैं आपको बता रहा हूं। ए का फर्स्ट जो है छोटा ए, इसकी मात्रा आप देख लेना। और ये किसका है? ए का साउंड है, ए के साउंड है ये। और इसको हम ए आई भी बोल देते हैं और ए वाई भी। यानी कि छोटे ए का साउंड कब कब निकलता है? ए आ जाए खाली, या ए आई आ जाए, या ए वाई आ जाए, तब उस टाइम पे हम। यार रात के लगभग 12 बजने वाले हैं, इनको बाइक अभी चलानी है क्या? नालायक लोग। वाई, सॉरी वाई बोल रहा हूं, छोटी ए से एडी। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ए का साउंड निकल रहा है, उसके बाद ए आई का साउंड निकल रहा है, और उसके बाद ए वाई का साउंड निकल रहा है यहाँ पे। इन तीनों के साथ ही हम छोटे ए को पढ़ते हैं। ठीक है। अब बात करते हैं रूल की। इसके टोटल 3 रूल्स होंगे इस वाली मात्रा के ऊपर। रूल नंबर फर्स्ट है हमारा, रूल फर्स्ट, रूल फर्स्ट होगा एक कॉन्सोनेंट आए और छोटा पड़ गया जगह। और उसके बाद, ठीक है, उसके तुरंत बाद क्या आना चाहिए? एक कॉन्सोनेंट आएगा, कॉन्सोनेंट के बाद तुरंत बाद क्या आएगा? ई आएगा। तो उस टाइम पे हम ई आए तो ए को छोटा ए
पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट रूल क्या कहता है, ए के बाद एक कॉन्सोनेंट आए और उसके तुरंत बाद यानी कि ई आ जाए, कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद ई आएगा तो उस टाइम पे हम ए को छोटा ए के रूप में पढ़ेंगे। एग्जाम्पल लेंगे ताकि आप अच्छे से समझ सको। एग्जाम्पल, नेम फेम गेम और सेम। फर्स्ट रूल के एग्जाम्पल हैं नेम, फेम, गेम और सेम। यहाँ पे आप देख सकते हो यार सभी जगह पे मैंने एम ही लिख रखा है, वैसे और भी एग्जाम्पल है इसके, रेट भी बोल सकते हो, लिख भी देता हूं, क्या पता आप सोचो एम ही आएगा खाली। रेट, रेट का मतलब होता है भाव। भाई सीधी सी बात तो यहाँ पे मैंने बता रखी है, ए के बाद अगर एक कॉन्सोनेंट आ जाता है यानी एक कॉन्सोनेंट आएगा जो मैंने आपको लिखवाए थे, तो उसके तुरंत बाद ई आ जाए, कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद ई आए तो ए को छोटे ए के रूप में पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हो आप, यहाँ पे इस जगह पे ए है, ए एक वोवल हो गया, यहाँ पे एम हो गया एक कॉन्सोनेंट और जे हो गया एक वोवल, यानी कि मैंने सिंपली बोला है ए और ई के बीच में एक कॉन्सोनेंट आना चाहिए। कॉन्सोनेंट वाले वर्ड कौन से थे वो आप थोड़ा सा वीडियो पीछे करके देख लेना या लिख लेना उसको भी। यहाँ पे भी देखो ये क्या है, ए और ये ई, ए और ई के बीच में एक कॉन्सोनेंट आना चाहिए, एक कॉन्सोनेंट आना चाहिए, एक कॉन्सोनेंट आना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो ए और ई के बीच में टी आ रहा है और टी भी क्या है, कॉन्सोनेंट है। ठीक है, उस टाइम पे हम ए को छोटे ए के रूप में पढ़ते हैं, इस चीज को अच्छे से याद रखें आप। रूल 2 है हमारा यहाँ पे फर्स्ट साउंड ए का। यहाँ पे हमने बताया है आपको कि कभी भी अगर हम ए पढ़ते हैं उस टाइम पे आप हमेशा याद रखना रूल नंबर 2 क्या कहता है, ए के बाद कभी भी आई आए, ए के बाद कभी भी आई आए तो उस टाइम पे हम ए को छोटे ए के रूप में पढ़ेंगे। यहाँ पे आप एग्जांपल देख सकते हो जो कि लिखा है नेल, इस जगह पे जो नेल लिखा हुआ है ए के बाद तुरंत आई आ रहा है, ए के तुरंत बाद आई आएगा। यहाँ पे भी देखो फेयर में तुरंत आई आएगा, ए के तुरंत बाद आई आया है, ट्रेन में भी ए के बाद आई आ गया है, और यहाँ पे सेल में भी आप देख सकते हो ए के बाद आई आया है। तो यहाँ पे मात्राओं में आप देख सकते हो हर एक जगह पे क्या हुआ है, छोटे ए की मात्रा का ही प्रयोग करा है, चाहे इसकी ले लो या ये वाली मात्रा देखो, ये भी और ये चारों ही मात्रा छोटी ए की ही यूज करी गई है। तो यहाँ पे आप हिंदी देख सकते हो, नेल, नेल को कहते हैं नाखून, फेयर को कहते हैं गोरा, और ट्रेन को कहते हैं रेलगाड़ी, और सेल, सेल का मतलब होता है जल यात्रा। जो सेल होता है यानी कि जल यात्रा, सेल यानी जल यात्रा, वो क्या होता है, उसका मतलब होता है पानी के जहाज होते हैं, जब भी आप उनमें ट्रेवल करते हो तो उसको कहते हैं जल यात्रा। ठीक है, तो उसको कहते हैं जल यात्रा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, कंफ्यूजन ना हो। तो अब हम आगे चलते हैं। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके कमेंट्स करके या फिर क्या सीधा मैसेज करके आप पूछ सकते हैं, ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। रूल नंबर 3, हम क्यों
ए को छोटा ए पढ़ते हैं उस चीज के ऊपर है। ए के बाद कभी भी वाई आए तो उस टाइम पे हम ए को क्या करते हैं, छोटे ए के रूप में पढ़ते हैं। छोटे ए की मात्रा आप देख सकते हो, एग्जाम्पल लेंगे ताकि आप अच्छे से समझ सको। यहाँ पे आप देख सकते हो ए के तुरंत बाद वाई आ रहा है, ए के तुरंत बाद वाई आ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या कौन सी मात्रा आ रही है, यहाँ पे मात्रा आ रही है छोटे ए की मात्रा। ए के बाद तुरंत वाई आ रहा है तो इस जगह पे भी आप देख सकते हो छोटे ए की मात्रा ही आ रही है। हिंदी देख लो आप इसकी, प्ले को कहते हैं हिंदी में खेलना और प्रेयर को कहते हैं प्रार्थना करना। प्रे जब हम प्रार्थना करते हैं ना, भगवान से दुआ मांगते हैं, वो वाली प्रे। अब बात करेंगे हम साउंड नंबर सेकंड के ऊपर कि हम क्यों ए को बड़े ए के रूप में पढ़ते हैं। बड़ा ए मतलब कि ये वाली मात्रा। अभी तो हम बात कर रहे थे इस वाली मात्रा के ऊपर, इसकी मात्रा यूं लगती है। अब हम बात करेंगे कि ए को बड़ा ए यानी कि इस तरह की मात्रा जो होती है उसके रूप में भी पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं वो अब आप जानोगे। अब बात करते हैं सेकंड साउंड के ऊपर। तो सेकंड साउंड है हमारा बड़े ए का साउंड, जो कि ए से ही प्रोड्यूस होता है, ए से ही निकलता है। इसमें बस एक ही रूल होता है, ए के बाद कभी भी एन, टी, एस, डी और पी, इसमें से कोई सा भी वर्ड आ जाए, एन, टी, एस, डी या पी में से अगर आता है ए के बाद तो उस टाइम पे ए को बड़ा ए पढ़ा जाएगा, बड़ा ए पढ़ा जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आप देख सकते हो एन, ठीक है, यहाँ पे क्या है एन, यहाँ पे ए एन एक साथ आ रहा है ना, जिसकी वजह से बड़े ए का साउंड निकल रहा है। यहाँ पे ये देखो बड़ा ए है यहाँ पे। उसी के बाद आप देख सकते हो मैन, यहाँ पे मैन में ए एन एक साथ आ रहा है, जिसकी वजह से मैन में बड़े ए का जो साउंड है वो प्रोड्यूस हुआ है, जिसकी वजह से बड़े ए की मात्रा लगी है। उसी तरीके से एंड हो गया, यहाँ पे ए एन एक साथ आ रहा है, जिसकी वजह से फर्स्ट जो लेटर बना हुआ है यहाँ पे बड़ा ए बना हुआ है। उसके बाद हस्बैंड हो गया, हस्बैंड में आप देख सकते हो इस जगह पे ए एन आ रहा है तो यहाँ पे डबल ए की मात्रा लगी है, हस्बैंड। आप देख सकते हो हस्बैंड का वैसे मतलब क्या होता है आप जानते हो? नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। हस्बैंड एक वो प्राणी है जो पहले काफी ज्यादा हंसता है एक दिन और उसके बाद जिंदगी भर रोता है, इसीलिए लिखा है यहाँ पे पहले हंस उसके बाद तेरी बैंड हो जाएगी, हस्बैंड हो गया। इसलिए वो पहले हंसता है फिर वो उसके बाद उसकी बैंड बजती है, जिसकी वजह से लिखा गया है हस्बैंड। ये फुल फॉर्म होती है, अपने दोस्तों को भी बताना। यहाँ पे हम बात करेंगे अब ये एम का तो चक्कर समझ आया। अब ये टी देखो, ए के बाद कभी भी टी आए तो उस टाइम पे बड़ा ए का साउंड निकलेगा। यहाँ पे देखो कैट, कैट में ए के बाद टी आ रहा है, जिसकी वजह से बड़े ए का साउंड निकल रहा है। दैट, दैट में एक ए और टी एक साथ आ रहा है, ए के बाद टी आ रहा है तो यहाँ पे बड़े ए का साउंड निकल रहा है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद देख सकते हो आप एस लिखा हुआ है, ए के बाद एस आएगा तो तब भी हम बड़े ए का साउंड लगाते हैं। जैसे कि गैस हो गया, यहाँ पे भी ए एस एक साथ आ रहा है, गैस हो गया। कैस हो गया, ए साथ ए और एस आ गया, जिसकी वजह से यहाँ पे भी बड़े ए का साउंड निकल के आया है। उसके बाद आप देख सकते हो डी लगाया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हेड, हेड में एच ए डी हेड, यहाँ पे ए और डी एक साथ आया, जिसकी वजह से यहाँ पे भी बड़े ए का साउंड लगाया गया है, बड़े ए की मात्रा लगाई गई है। उसके बाद आप देख सकते हो हेडिंग, यहाँ पे ए हेडिंग में ए और डी एक साथ आया, जिसकी वजह से इस जगह पे आप देख सकते हो इस वाली जगह पे, ये वाली जगह जो है यहाँ पे बड़े ए का साउंड निकल के आया था, जिसकी वजह से मात्रा लगाई गई है बड़े ए की। उसके बाद आप देख सकते हो पी के लिए यहाँ पे मैंने लिख दिया है मैप। यहाँ पे देखो ए और पी एक साथ आ रहा है ना, तो जिसकी वजह से यहाँ पे बड़े ए का साउंड निकला था, जिसकी वजह से यहाँ पे डबल मात्राएं आई है जो कि बड़े ए की होती है। अब बात करते हैं साउंड नंबर 3 के ऊपर। आई होप ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नहीं समझ आया तो आप कमेंट्स में बता सकते हो, मैं आपके लिए इसके ऊपर और भी डीपली नॉलेज लेके आऊंगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट साउंड की, साउंड नंबर 3। रूल नंबर 3 क्या कहता है कि भाई कभी भी साउंड नंबर 3 की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, सॉरी रूल नंबर 3 बोल रहा था। साउंड नंबर 3 की बात करते हैं अब हम यहाँ पे लिखा ए आर,
यानी कि साउंड नंबर 3 क्या है हमारा ए आर। ए आर का साउंड कब निकलेगा? ए आर का साउंड निकलेगा ए के साथ। ए आर का साउंड जो होता है, ए आर का जो साउंड होएगा वो निकलेगा ए के साथ, हमेशा ए के साथ निकलेगा। अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम ले सकते हैं, यहाँ पे रूल लेते हैं पहले तो, इसमें बस एक ही रूल आता है। उस रूल में भी क्या बताया गया है, ए के बाद कभी भी आई आर, ए के बाद कभी भी आई आर, या फिर ए के बाद कभी भी आर ई आए तो ए को ए आ यानी कि ए की मात्रा और छोटा आ का साउंड पढ़ा जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आर ई वाले एग्जांपल तो देख सकते हो, यहाँ पे ए के बाद आर ई आ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे बड़े एक वो छोटे ए का और आ का साउंड निकल के आया था, लगा हुआ है इसलिए। शेयर में देख सकते हो यहाँ पे ए की मात्रा लगी हुई है और छोटा आ लगा हुआ है। डेयर में देख सकते हो छोटे ए की मात्रा लगी हुई है और छोटा आ लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो हेयर में छोटे ए की मात्रा लगी हुई है और छोटा आ लिखा हुआ है। ठीक है, इन रूल्स को अच्छे से याद करोगे ताकि आपकी क्या होगा, लर्निंग की स्पीड अच्छी हो जाएगी, रीडिंग अच्छे से कर पाओगे फिर आप। अब बात करते हैं इनके मीनिंग के ऊपर। तो रेयर का मतलब होता है दुर्लभ। रेयर का मतलब होता है दुर्लभ। दुर्लभ मतलब कि वो चीज जो धरती पे बहुत ही कम या बहुत मुश्किल से मिलता है। अब बात करते हैं सेकंड एग्जांपल, जो कि होता है शेयर। एक शेयर वो होता है जो कि क्या नाम है, हम व्हाट्सएप पे शेयर कर देते हैं या फिर अपनी फोटो या वीडियो शेयर करते हैं, अपलोड करते हैं किसी सोशल मीडिया ऐप पे, तो उस टाइम पे हम शेयर कर देते हैं। यानी एक से दूसरे जगह को पहुंचाने को भी किसी भी चीज को शेयर कहते हैं। ठीक है, और इसका एक और मीनिंग होता है जो कि होता है मिलकर करना। जैसे कि शेयर का मतलब क्या होता है, कोई वीडियो वायरल होती है तो उसको एक अकेला थोड़ी करता है, सब लोग जब लाइक करते हैं, फॉलो करते हैं और उसके बाद उसको सेंड करते हैं, दूसरे पे ट्रांसफर करते हैं, मिलकर काम करते हैं, तभी तो वो वीडियो वायरल होती है, यानी शेयर होती है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करते हैं डेयर की। डेयर में देखो हिम्मत करना। ठीक है, हिम्मत करना एक क्या है, वर्ब भी होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि छोटे ए और छोटे आ का साउंड एक साथ निकल के आ रहा है। और हेयर, हेयर का मतलब होता है यहाँ पे बाल। ठीक है, आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नहीं समझ आया तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो, चाहो तो आप ऑनलाइन क्लास भी ले सकते हो। साउंड नंबर 4 के बारे में अगर हम बात करें तो साउंड नंबर 4 है हमारा ओ का साउंड। मात्रा आप देख सकते हो इसमें, ये कब प्रोड्यूस होगी, जब ए आएगा। रूल नंबर 1 है इसका, इसके टोटल 3-4 रूल हैं। ए के बाद कभी भी डबल एल आता है, ए के बाद डबल एल आना चाहिए। तो उस टाइम पे हम ए को ओ के साउंड में पढ़ते हैं किस तरीके से, जैसे कि पोल, यहाँ पे ए लिखा हुआ है लेकिन इसको डबल एल की वजह से ओ पढ़ा जा रहा है। पोल, टोल, होल, कोल, आप देख सकते हो ओ की साउंड आ रहा है। टोल, होल, कोल, बोल, इस तरीके से। कष्ट देना होता है, पोल का मतलब होता है कष्ट देना, टोल का मतलब होता है लंबा, होल का मतलब होता है बड़ा कमरा, और कोल का मतलब होता है बुलाना, जब भी हम किसी को बुलाते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी बार ए आया है, ये ए, इसका जो हर बार साउंड निकल के आ रहा है वो ओ का ही निकल के आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से, इसको लिख लेना आप अच्छे से। ओके, साउंड फोर्थ में रूल नंबर 2 बोलता है ए के बाद कभी भी डब्ल्यू प्लस में कॉन्सोनेंट आने पर ए को ओ पढ़ा जाएगा। ठीक है, ए को ओ पढ़ा जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ए के बाद डब्ल्यू आ रहा है, डब्ल्यू के बाद आ रहा है के एक कॉन्सोनेंट होता है। ठीक है, उस टाइम पे हम इसको क्या पढ़ रहे हैं, ओ पढ़ रहे हैं, ऑकवर्ड। और हमेशा याद रखना, अगर डब्ल्यू के बाद कॉन्सोनेंट ना भी आए तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, ओ ही पढ़ते हैं, इसको ओ ही पढ़ा जाएगा अगर कॉन्सोनेंट ना भी आए तो। ठीक है, जैसे कि सो, यहाँ पे भी ओ की मात्रा पढ़ रहे हैं, फ्लो, तो यहाँ पे भी ओ की मात्रा पढ़ रहे हैं, उसके बाद रो, यहाँ पे भी ओ की मात्रा पढ़ रहे हैं। ऑकवर्ड का मतलब होता है अजीब, और सो का मतलब होता है देखना,
या देखा, ये पास्ट इंडेफिनिट में यूज होता है। फ्लो, फ्लो मतलब होता है गलती, ठीक है, जैसे कि फ्लो, जैसे कि मैंने कोई गलती कर दी, इट्स माय फॉल्ट, ऐसे भी बोल देते हैं। तो उसके बाद रो, रो का मतलब होता है कचरा, बोलते हैं ना रॉ मटेरियल, तो वही चीज है जी। अब बात करते हैं साउंड नंबर, रूल नंबर 2 हो गया, रूल नंबर 3 की साउंड बात करेंगे। अब हम बात करते हैं अब हम रूल नंबर 3 के ऊपर। तो रूल नंबर 3 बोलता है ए के बाद कभी भी यूटीआई, क्या ए के बाद कभी भी यूटीआई आने पर ए को ओ के साउंड के साथ पढ़ा जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे आप देख सकते हो, ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइज हो गया, नोटेल हो गया या नोट्रिकल हो गया। इन सभी जगहों पे ए यू टी आई एक साथ आने की वजह से यहाँ पे ओ का साउंड निकल के आएगा हमेशा के लिए, हमेशा हमेशा। उसके बाद एग्जाम्पल, इनको हिंदी में भी क्या कहते हैं, ऑप्टिमाइज का मतलब होता है आत्म केंद्रित, आत्म केंद्रित का मतलब होता है जब हम अपने अंदर कोई अंदरूनी शक्ति बढ़ाते हैं, ठीक है, जैसे कि ध्यान लगाना हो गया, आत्म केंद्रित होते हैं उस टाइम पे। नोटिल का मतलब होता है नौटंकी करना, एक तरीके से जैसे ड्रामा करते हैं ना, भूत चढ़ गया, वो वाला। उसके बाद आता है नॉटिकल, जो कि होता है समुद्र। अब आप सोचोगे किस तरीके से, समुद्र को तो सी कहते हैं, लेकिन नहीं, और दूसरे वर्ड भी यूज करे जाते हैं समुद्र के लिए। आई होप आपको समझ आ गया होगा, आप लिख भी लेना इसको, वीडियो को रोक के। यहाँ पे बात करते हैं रूल नंबर 4 के ऊपर। रूल नंबर 4 कहता है हमारा, एक बात कभी भी एल डब्ल्यू आई, एक ही तुरंत बाद कभी भी एल डब्ल्यू आए तो ए को ओ के साउंड के साथ पढ़ा जाएगा। एग्जाम्पल, ऑलवेज, यहाँ पे आप देख सकते हो ए एल के बाद डब्ल्यू आ रहा है ना, तो उस टाइम पे हम ओ का साउंड पढ़ रहे हैं, जिसका मतलब होता है हमेशा। अब ऐसा कुछ आपको वर्ड ढूंढ के लिखने होंगे आपको कमेंट्स में, ताकि और बच्चों को भी प्रेरणा मिले कि हम भी आगे पढ़े, आगे बढ़े इस चीज के लिए। बात करते हैं अब हम साउंड नंबर 5 के ऊपर, जो कि है बड़ा आ का साउंड। साउंड नंबर 5 है हमारा, साउंड नंबर 5 बोलता है कि ए का साउंड होता है बड़ा आ, ठीक है। तो यहाँ पे रूल नंबर 1 की बात करते हैं। रूल नंबर 1 बोलता है ए के बाद अगर कभी भी आर आता है तो उस टाइम पे हम ए को बड़े आ के साउंड में पढ़ेंगे, बड़े आ के साउंड में पढ़ेंगे। जैसे कि फार, आर्क, आर्ट। फार का मतलब होता है दूर, यहाँ पे आप देख सकते हो ए के बाद आर आ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे इसको बड़े आ के साउंड में पढ़ रहे हैं। ए के बाद आर आ रहा है, जिसकी वजह से बड़े आ के साउंड में पढ़ रहे हैं। ए के बाद आर आ रहा है, जिसकी वजह से बड़े आ के साउंड में पढ़ रहे हैं। फार का मतलब होता है दूर, आर्क मतलब होता है आर्क। वैसे एक आर्क वो भी होता है जो हम ये प्रकार से बनाते हैं, और एक वो भी होता है तीर कमान वाला, जिसको आर्चर भी बोल देते बाद में। और एक होता है आर्ट, आर्ट का मतलब होता है कला, जो भी आप जानते भी होंगे, बोलते हैं ना इट इज द मास्टरपीस ऑफ दिस आर्ट, यानी कि इस कला की जो मास्टरपीस है। रूल नंबर 2 है हमारा, रूल नंबर 2 बोलता है ए के बाद कभी भी एफ प्लस में कॉन्सोनेंट आए तो ए को बड़े आ के रूप में पढ़ेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ए के बाद आ रहा है क्या एफ, एफ के साथ क्या लगा आ रहा है टी, टी क्या है एक कॉन्सोनेंट है। यहाँ पे भी देख सकते हो आप एफ के बाद टी आ रहा है, यहाँ पे टी मैंने आपको जैसे पहले भी बताया था, टी क्या है कॉन्सोनेंट है, जिसकी वजह से इसको बड़े आ का साउंड प्राप्त हो रहा है। कौन सा वाले को, इस वाले को, ए को बड़े आ के रूप में पढ़ा जाएगा। आई होप आपको समझ आ गया होगा, नहीं समझ आया तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके आप मेरे से पूछ सकते हो, या आप ऑनलाइन क्लास भी ले सकते हो। रूल नंबर हमारा 3 है, ए के बाद कभी भी एक कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट के बाद 2 वोवल आए तो ए को बड़े आ के रूप में पढ़ा जाएगा, यानी कि बड़े आ के साउंड में पढ़ा जाएगा। जैसे कि अफुट, अफुट का मतलब होता है पैदल,
और यहाँ पे अफ्रेड का मतलब यहाँ पे ए की मात्रा है ये, इस जगह पे ए की मात्रा, अफ्रेड है ये, अफ्रेड, अफ्रेड, अफ्रेड का मतलब होता है डरना। यहाँ पे आप देख सकते हो इस जगह पे ए के बाद एफ आ रहा है, उसके बाद डबल ई और ए आ रहा है, यानी कि दो वोवल आ रहे हैं। यहाँ पे ए के बाद एफ आ रहा है, उसके बाद डबल ओ आ रहा है, यहाँ पे दो फिर से वोवल आ गए हैं, यानी कि जब भी ए के बाद एक कॉन्सोनेंट और प्लस में दो वोवल आए उस टाइम पे भी हम बड़े आगे साउंड में ही इसको पढ़ेंगे। अब बात करते हैं साउंड नंबर 6, और जो हमारा लास्ट साउंड है आज का, साउंड 6 है हमारा, साउंड नंबर 6, छोटा आवा साउंड, जो कि ए से ही निकलता है। रूल इसमें दो ही होते हैं। रूल नंबर 1 है ए के बाद कभी भी डब्ल्यू प्लस में वोवल आए तो ए को छोटे आ के रूप में पढ़ा जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ए के बाद डब्ल्यू आ रहा है तो अवर्ड हो गया, अवॉर्ड जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, अवॉर्ड, अवे, अवेक। यहाँ पे क्या हो रहा है, ए के बाद डब्ल्यू आ रहा है ना हर बार, जिसकी वजह से छोटे आ का साउंड निकल के आ रहा है। इन तीनों एग्जाम्पल में एक छुपा हुआ हिडन है, वो हिडन बोल रहा हूँ, हिडन वर्ड है। हिडन क्या, वो मैंने आपको बता दिया है, करवा दिया है। तो इन तीनों वर्ड में से कोई से दो ऐसे वर्ड हैं, दो नहीं वैसे 3 ऐसे वर्ड हैं जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताए हैं लेटर्स। तो आप कमेंट्स में लिख के बताओ कौन से वो लेटर हैं। अगर आपने अच्छे से सुना होगा वीडियो तो आपको पता लग जाएगा, उससे ये आपको पता लगेगा कि आपने सीखा कितना है। अवार्ड का मतलब होता है पुरस्कार, अवे मतलब होता है दूर, और अवेक का मतलब होता है चौंकना, एकदम से जब हम चौंक जाते हैं काफी ज्यादा, हमारी आंख खुली की खुली रह जाती है उस टाइम पे। 6 साउंड का जो हमारा लास्ट रूल है, रूल नंबर 2, ए के बाद कभी भी एक कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट के बाद एक वोवल आए तो यानी कि ए के बाद कभी भी एक कॉन्सोनेंट प्लस में एक वोवल हो तो उस टाइम पे हम ए को छोटे आ के रूप में पढ़ेंगे। जैसे कि अबव ए के बाद बी आ रहा है, उसके बाद ओ आ रहा है, ठीक है, उस इसीलिए यहाँ पे हम छोटा आ पढ़ रहे हैं। ए के बाद बी आ रहा है, उसके बाद यू आ रहा है, जिसकी वजह से हम इसको छोटा आ पढ़ रहे हैं। ए के बाद एम आ रहा है, उसके बाद ओ आ रहा है यहाँ पे, जिसकी वजह से हम इसको छोटा आ पढ़ रहे हैं। जैसे कि इसका मतलब होता है अबव, अबव मतलब होता है ऊपर। अब्यूज का मतलब होता है गाली देना, जब कोई गुस्से में आ जाता है तो गाली देता है, तो उस टाइम पे हम अब्यूज बोलते हैं। अमाउंट का मतलब होता है मात्रा, यानी कि आपके पास कितनी मात्रा में क्या चीज है उसको हम अमाउंट कह देते हैं। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें और हमारी इस वीडियो जरूर से शेयर करना ऐसे व्यक्ति के पास जिसको इंग्लिश पढ़ने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है। हमारे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि ऐसी ही और भी ज्यादा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव है क्योंकि इसके द्वारा ही आप अच्छी रीडिंग करना सीख सकते हो। ये पार्ट फर्स्ट था हमारी वीडियो का, पार्ट फर्स्ट था जो हमारी वीडियो का। अब इसका सेकंड पार्ट जो आएगा वो आएगा ई के ऊपर, वोवल ई जो आएगा उसके ऊपर आएगा हमारा सेकंड पार्ट कि ई को किस किस तरीके से बोला जाता है। आई होप आपको ये वीडियो सच्ची में समझ में आ गई होगी। सच में आई हो तो समझ में, तो आप प्लीज उसकी प्रैक्टिस और भी ज्यादा करें ताकि आपको काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिल सके। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए टाटा एंड बाय बाय, और हाँ गुड नाइट। रात का 1 बजने वाला है। चले मिलते हैं कल, टाटा।